नमस्कार प्यारे दोस्तों, आरोग्य भव चैनल में आपका स्वागत है। तो आज का हमारा विषय है कोरोना महामारी से सुरक्षा के कुछ सही और जांचे परखे नुस्खे। डॉक्टर्स हैं वो भी इसी बात को दोहरा रहे हैं कि ये साधारण जुकाम बुखार ही है, इसको आप निमोनिया मत बनने दीजिए। उस निमोनिया से बचने के लिए ही मैं आपको ये सारी दवाइयाँ सजेस्ट कर रहा हूँ। त्रिकटु चूर्ण होता है, आप सभी जानते होंगे। सौंठ, काली मिर्च और पीपली, इनको बराबर बराबर मात्रा में लेकर पीसकर और एक जगह इकट्ठा करके रख लीजिए। ये त्रिकटु चूर्ण कहलाता है। इस त्रिकटु चूर्ण को आधे आधे ग्राम की मात्रा में सुबह दोपहर शाम खाना खाने के बाद, सुबह ब्रेकफास्ट करने के बाद, नाश्ता करने के बाद, दोपहर को भोजन करने के बाद, लंच के बाद और शाम को या रात को खाना खाने के आधे घंटे बाद लगभग आधा ग्राम त्रिकटु चूर्ण लेकर उसमें थोड़ा सा शहद मिलाइए और उसको चाटिए। इसको चाटने से क्या होगा, जो आपके फेफड़ों में बलगम है, आपके शरीर में जो गले में या नाक में जो बलगम है वो रिलीज होगा, वो निकलेगा, वो मेल्ट होगा। उससे आपको काफी राहत मिलेगी। और उसके बाद हो सके तो फिर गुनगुना पानी पीजिए, लेकिन ये खाना खाने के आधे घंटे के बाद ही आपको लेना है। और ये लेने के बाद फिर कम से कम 1 घंटे तक आपको कुछ खाना पीना नहीं है। इस बात का आपको ध्यान रखना है। उसका सही प्रकार से उसका असर आपके शरीर में तभी होगा और बहुत अच्छा नतीजा निकलेगा। आप एक बार इसको आजमा कर देखिए। ये सारी दवाइयाँ मैं आपको इसीलिए बता रहा हूँ कि वो आप निमोनिया से बचें। ये बलगम आपके शरीर में कहीं भी किसी भी स्थान पर एकत्रित ही ना हो पाए, रुक ही ना पाए। ये बलगम आपके शरीर में कहीं ठहरेगा ही नहीं तो निमोनिया बनेगा ही नहीं। ना कोई ऑक्सीजन की समस्या होगी, ना कोई सांस लेने की समस्या होगी और ना ही कोई वायरस की कोई परेशानी ऐसी आपको होगी किसी प्रकार की। अच्छा, दूसरा है बहेड़ा। आपने सुना होगा जो त्रिफला बनाया जाता है उसमें हरड़, बहेड़ा, आंवला, ये 3 चीजें डाली जाती हैं। तो उसमें से ही ये एक है बहेड़ा। बहेड़े का जो छिलका होता है उसकी गुठली अलग कर दीजिए। बहेड़े का जो छिलका होता है उसका चूर्ण 1 ग्राम की मात्रा में सुबह शाम शहद से चाटने से भी हमारे शरीर में, हमारे फेफड़ों में जो कफ जमा है, हमारे गले में जो कफ जमा हुआ है वो सब निकलने लगता है। सौंठ का चूर्ण, खाली सौंठ जो होती है, जो ड्राई जिंजर, सौंठ का चूर्ण, इसका प्रयोग करने से भी इसको शहद के साथ या गुड़ के साथ आप गुड़ में मिलाकर आप इसको ले सकते हैं। इस सौंठ के चूर्ण की मात्रा 1 ग्राम और गुड़ लगभग 5 ग्राम, ये आप आपस में मिक्स कर लीजिए। अच्छी तरह से कूट के इसको आपस में मिला लीजिए। उसको फिर चबा लीजिए और फिर उसके बाद हो सके तो हल्का गुनगुना पानी पी लीजिए। और ये सब करने के बाद फिर 1 घंटे तक आपको और कुछ नहीं खाना पीना है। इससे भी हमारे बलगम में, हमारे कफ में बहुत आराम पड़ता है। ये सारी चीजें बलगम को, कफ को नष्ट करने वाली हैं। दोस्तों, ये बहुत छोटे छोटे से मामूली घरेलू नुस्खे हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ आपके फायदे के लिए, और आप इन्हें आजमाइएगा, आप इन्हें देखिए, आप इनको टेस्ट कीजिएगा। बहुत ही सरल आसान नुस्खे हैं जिनसे आपको भरपूर लाभ मिलेगा। और अपना और अपने परिवार का इन्हीं छोटे छोटे सरल घरेलू नुस्खों के द्वारा उपचार कीजिए, बचाव कीजिए। अपने अपने शरीर के अनुसार कोई चीज किसी को सूट कर जाती है, कोई चीज किसी को सूट नहीं करती। यदि बाई चांस 1% के भाई कोई नुस्खा किसी को सूट नहीं करा तो आपके हाथ में दूसरा है, आप दूसरा ट्राई कर लीजिए। उसके लिए आप बेशक आपको वीडियो दोबारा देखनी पड़े, आप देखिए। और सबसे बड़ी दवा तो मित्रों आपकी अपनी इच्छा शक्ति है। यदि आपकी अपनी इच्छा शक्ति मजबूत है और आप इन घरेलू छोटे छोटे नुस्खों को आप प्रयोग में ला रहे हो तो फिर आपको कोई परेशानी, कोई दिक्कत कुछ कोरोना से बिल्कुल नहीं हो सकती। धन्यवाद।